खाली बाजार अरे नाही मैनुअल करेला कुल शीशा नीचे आवेला मैनुअल करा दे देखा नीचे ईंटे वाला लगेले साला तो हम जाने जबकि पावर विंडो अब हमके कुल लगावे के धीरे धीरे अभी तक गड़िया में कुल काम करवाओ बने अरे तो हमार कुल चेलवा चपटिया घूमी है ना वीरेंद्र जी जनता चले जा सकते छोट गाड़ी तो बाप बाप अपना रे असली नजारा वही लोकल बड़ा प्यारा से 33 किलोमीटर हुई और ये बहन देखा क्या नजारा होता है मोबाइल में तो वीरेंद्र अब देखो फिर नजारा आई है व्यक्ति व्हाइट पटिया से खूबसूरत लगेगा के ना है ना मैंने फोटो का हमने खींचले हो ना फुल पीडीएफ फाइल में भेजी है
अरे बिहार के अर्थव्यवस्था के रीढ़ हो जाए। भूल हो जाए सही हो, वहनी के वो रास्ता ना बना देला से तुम पहुंच सकेला, जैसे बादल दिखत हो जा वो रास्ता बना अरे भैया नहीं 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 नहीं, ओहनी के वीरेंद्र ना उहे जीवन के जिए के सब कुछ बा ना। पर्यटन उद्योग पर उनके पेटे बा, न खेत बा, न कुछो खलिहान बा, कुछ भी नहीं के। अरे कसवा जान देख लस प्रणाम देख नहीं वो मर्जी है घंटी पे यार गाड़ियां देख के मुक्ता नहीं बारिश होता वो हर हमने भाई देखा मस्त मत चल रही नहीं चले के तने मस्त मौसम है, इधर उधर ही चला जाए। क्या नजारा है चलिए। ऊपर आते थे सर के तार गए। बड़ा घनघोर बादल गिरल है यार। ये आंधी तूफान वाला बादल है। नहीं नहीं होने होता सुनो, हमने कहीं सामने वाला था खाली लौकत था। एगो लिखल है बुढ़िया भूतपूर्व रिटायर एसपी हाथ तोड़ बहन जो ये कहाँ गाड़ी खड़ा कर ले देख चला चल साला तो
बैठनी एक नहीं होने के बाला हाँ तो शीशा नहीं लौकेला ना अनुज यहाँ देखो तो पीछा सा कैसे देखना हम रुके का मतलब कि तो जबरदस्ती लेके जाए लगता सा नहीं जब याद नहीं कहीं ना जाना तभी ठीक नहीं के अब इतने याद करके रहते एक दिन पहले फोन करके चाहते रहे 2 दिन पहले फोन करके चाहते रहे कि कैसे जाएंगे मतलब तू कलो को तबे जानल होई नहीं चंदनवा से हम बात कर रहे ना पार्टी तू कला फोन तो टेलीफोन फोन करके तो चंदनवा को नहीं कर ओके हम मैसेज करता नहीं कि अरे ये मन करता तेलहार कौन जाके चल बा तो फोन कर कहता कि अभी अभी तोरा जाके पहाड़े आओ तो मंजी आओ तुम हम तो नहीं आ तो हम चुपचाप ना कि नहीं निकल रहा है तो हम ओके हम नहीं मत कहिए पक्का जहां जो बैठ सकते करियवा बदलवा के चल गेल हो हैं कि पीछा हो गेल हां हां एने हो गेल का बात सामने देख नीचे उतर वो परवा हो गेल बस सुन दिखाओ बदलवा के वो पर फोन नहीं कुल पहुंच गेल बा बुझा था कि भगवान पानी बरसा है हमके नहीं उतना नहीं मजा पहाड़ अनुज करकट कर के नाम पर हमार बाकी मजा जो तो तेरे को पहाड़ के करकट कर के नाम पर हमारा आत्मा काम जाए लगती है थोड़ा हरासमेंट कर देला हरासमेंट हो जाएगा वीरेंद्र जी नहीं अगर अगला बार चले गए तो करकट कर दूरो वीरेंद्र बहुत पड़ जाला यार नहीं तुम्हारे के चले कोई से गुप्ता दाम फोर जाए चलिए जहाँ तक जाएगा जहाँ एंजॉय करेंगे बना भैया तक चल पानी पड़त है
है साहेब। और साला तरना